बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम डॉक्टर अख्तर वर्किंग एज स्पेशलिस्ट एंड मेडिकल स्पेशलिस्ट इन बुरेवाला एज वेल एज इन चीज़ावतनी। इस वीडियो में बात करूंगा खांसी के बारे में, खुश खांसी के बारे में। बहुत सारे पेशेंट जो है वो बात करते हैं। तो एक तो इसका एस्पेक्ट है कि अगर किसी को खांसी है बिकॉज ऑफ एस्थमा या COPD, उसका तो एक प्रॉपर ट्रीटमेंट करना होता है और करना चाहिए। अगर आप वो नहीं करेंगे तो आपकी डिजीज़ कॉम्प्लिकेट होगी। ये जो मैं टिप्स बताने जा रहा हूँ ये उन पेशेंट्स के लिए जो प्रॉपर मेडिसिन भी यूज़ कर रहे हैं और उसके बावजूद उनको खांसी खुश खांसी रहती है, या वो पेशेंट्स जिनको कोविड है या वो उस कोविड से निकल गए हैं और उनको खांसी रहती है। क्योंकि कोविड के लिए हमारे पास कोई खास ट्रीटमेंट नहीं है, उसके लिए कुछ टिप्स मैं दे रहा हूँ ताकि वो कंफर्टेबल रहें। इसमें सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात है कि आपने वेल हाइड्रेटेड रहना है। अब वेल हाइड्रेटेड का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल आजकल गर्मियों के मौसम में हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट 4 से 5 लीटर तक पानी है। तो एक एवरेज एडल्ट के लिए तो 4 से 5 लीटर पानी पीना बहुत ज़रूरी है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। बहुत सारे लोगों से जब हम पूछते हैं वो कहते हैं जी 5-7 गिलास 10 गिलास। तो 4 गिलास का अगर 1 लीटर तो 1-2 लीटर वो रूटीन से ज़्यादा नहीं लेते। तो सबसे इम्पोर्टेंट, और फिर वो खांसी की बड़ी शिकायत करते हैं। तो सबसे पहला काम आपने ये करना है कि आपने मैक्सिमम पानी पीना है 4 से 5 लीटर। अब उसमें ये है कि वो कोशिश करें कि पानी हो, अदरवाइज जूस वगैरह भी यूज़ किए जा सकते हैं, उसमें शामिल किए जा सकते हैं। बेटर यही कि पानी हो। नंबर 2 पे है कि जब पानी पीना है तो सिप्स ऑफ वाटर लेना है। अब उसमें ये है कि इकट्ठा पी सकते हैं, लेकिन बेहतर ये है अगर आपको ड्राई कफ रहती है तो आपने सिप्स में लेना है। फॉर एग्जांपल पानी का एक सिप लिया, 5 या 10 मिनट बाद दोबारा फिर सिप लिया, 2-4 मिनट बाद फिर पी लिया। मतलब एक बॉटल रखें साथ में, आप जहाँ आए जाएं और एक आधा सिप लेते रहें। तो ये बेहतरीन तरीका है जिससे आपकी खांसी भी कंट्रोल रहेगी और गले का जो इन्फेक्शन भी नहीं होगा, क्योंकि जब ड्राइनेस होती है तो उसमें इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं। नंबर 3 है कि आपने स्टीम इनहेल करनी है। अब स्टीम इनहेल हमारे आमतौर पर प्रैक्टिस की जाती है गांव में। अब उसमें यह है कि पानी को गर्म करना है बॉयल फॉर्म में और उसके ऊपर मुंह करके ऊपर चादर से ढांप लेना है और स्टीम को आपने इनहेल करना है। तो उससे भी आपको काफ़ी बेनिफिट होगा, आपकी खांसी जो है वो कंट्रोल हो जाएगी। नंबर 4 पे आपने गर्म पानी लेना है, हनी और लेमन, ये 3 चीज़ों को मिक्स करके इसके भी सिप्स लेने हैं। अब इसमें बहुत सारे लोग इस तरह करते हैं और वो फ़ौरन पी लेते हैं, उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। तो इसमें भी आपने, और बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। गर्म हो तो उससे फर्दर ड्राइनेस होगी और खांसी होगी। तो उसमें ये आपने याद रखना है कि ये बिल्कुल नीम गर्म से भी थोड़ा नीचे हो, तो इस करने थोड़ा ठंडा हो तो बेटर है। ये यानी इन तीनों चीज़ों को मिला के उसके बाद आपने इसके सिप्स लेने हैं फ्रीक्वेंटली लें, तो इससे भी आपका जो गला है वेल हाइड्रेटेड रहेगा और आपको जो है ना वो खांसी नहीं होगी। इससे अगला पॉइंट है कि अगर किसी के पास पानी नहीं अवेलेबल है और खांसी हो रही है तो उसके लिए ये है कि आपने, जिस तरह हम कोई चीज़ निकलते हैं ना, कोई चीज़ खाना खाते हैं तो उस खाने को तो नहीं, लेकिन वैसे वो सलाइवा को जब वो निकलेगा तो उससे भी आपका थोड़ा गले की जो ड्राइनेस बेहतर होगी, तो उससे जो ड्राई कफ या खुश खांसी वो काफ़ी हद तक वो कंट्रोल हो जाएगी। अब दूसरी कैटेगरी है उन लोगों की जिनको बलगम आती है खांसी के साथ। अब वो लोग हैं, वो इन्फेक्शन वाले लोग हैं। अब उनके लिए बेहतर ये है कि उन्होंने सबसे पहले ये जज करना है कि उनको किस पोजीशन में आती है खांसी, वो बलगम आती है। तो जिस पोजीशन में उनको आती है तो उन्होंने उस पोजीशन में जाके किसी दूसरे बंदे को कहना है कि वो चेस्ट को थपथपाएगा और उन्होंने खांसी करके वो निकालना है। अगर कोई वो बंदा नहीं है तो दूसरा तरीका इसका किया जा सकता है कि मुख्तलिफ एक्सरसाइजेस की जा सकती हैं, जिस तरह लोग जिम में करते हैं शोल्डर्स के लिए या चेस्ट के लिए लगाते हैं। तो सिंपल, अगर डंबल नहीं है तो कोई ईंट या कुछ भी कोई वजन उठा के, तो आप मुख्तलिफ किस्म की यूट्यूब पे आपको वीडियोस मिल जाएंगी। तो चेस्ट और इसकी आपने कोशिश करनी है कि कुछ एक्सरसाइज करनी है। अब उससे जो मसल्स हैं चेस्ट और शोल्डर के वो स्ट्रांग होंगे, तो इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, जो आपको ये रिफ्लेक्स आता है कफ का वो कंट्रोल करने में। तो ये मुख्तलिफ किस्म के तरीके हैं जिससे आप ज़रा मैनेज कर सकते हैं अपनी खांसी को। लेकिन इसके साथ साथ अगर किसी पेशेंट को अगर कोई डिजीज प्रोसेस चल रहा है तो वो इन पे नहीं रहेंगे। अब ये होता है 2 से 4 दिन 5 दिन का प्रोसेस, लाइक जिस तरह कोविड वाले पेशेंट हैं, जिस तरह इन्फ्लुएंजा वाले पेशेंट हैं। अब उनके लिए कोई फर्दर ट्रीटमेंट नहीं है तो वो ये ट्राई कर सकते हैं और उनको करना चाहिए। और अगर कोई एजमा का पेशेंट है और उसको 2-4 दिनों से ज़्यादा एक्सटेंड कर रही है तो फिर आप अपने डॉक्टर को फौरन दिखाएं, इसके अलावा ऑप्शन नहीं है। इसके अलावा एक और कैटेगरी है जिनको खांसी होती है, वो हमारे जो एजमा वाले पेशेंट इनहेलर्स लेते हैं, या बहुत सारे लोग जो कैप्सूल लेते हैं कॉम्बीवेयर या वेंटिकॉर्ड या कोई भी कैप्सूल खींचने वाला। अब उससे क्या होता है, उससे उनकी बहुत ज़्यादा ड्राइनेस होती है और खांसी होती है। अब उसमें उनके लिए बेहतरीन ये है कि आपने
वो उसको इनहेलर लेने के बाद, जो कैप्सूल लेने के बाद गरारे लाजमी करने हैं। जब अगर आप गरारे नहीं करेंगे तो उससे ड्राइनेस होगी और उससे जो खांसी बहुत ज़्यादा होगी। तो इन चीज़ों का आप ख्याल रखें, इंशाल्लाह कंफर्टेबल, आप काफ़ी कंफर्टेबल रहेंगे। अगर आपने किसी और टाइप का क्वेश्चन पूछना है मेडिसिन से या चेस्ट मेडिसिन से, मोस्ट वेलकम, नीचे कमेंट्स में आप पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपको वीडियो की शक्ल में उसका रिप्लाई करूँ। अल्लाह ताला आपको और आपके घर वालों को हामी नासर। अल्लाह हाफिज़। Check out these cool videos and subscribe our channel for more.